एमपी से आया हूँ मैं। शौकत भाई के पास ही आए, उन्होंने अच्छी गाय दिलाई और शौकत भाई के पास ही आए, गांव डब्बाली मंडी। मैंने अच्छी गाय ली है और अच्छी गाय दिलाई है और उनके पास ही आए, ये मेरी जवाबदारी है। ठीक है। हाँ जी, सभी किसान भाइयों को नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। किसान भाइयों, आपका हमारे फेसबुक पे शौकत डेयरी फार्म में स्वागत है। किसान भाइयों, आज हमारी 5 गायें सेल होकर एमपी नीमच में जा रही है। कस्टमर हमारे पास खुद पहुंचे हैं, उनसे भी आपकी बात करवाएंगे। टॉप की गायें आज भाइयों ने सिलेक्शन करी है। अगर इनकी दूध की बात करें सर, 20 लीटर से लेकर 35 लीटर दूध की गायें ली है। फर्स्ट और सेकंड गायें भाइयों ने परचेजिंग करी है। एमपी नीमच में गायें अपनी 5 सेल होकर जा रही है पंजाब से। कोई भी बाहर का किसान भाई गाय लेना चाहता है, जो पंजाब में आना चाहता है, वो अपने को कॉल कर सकते हो। ये देखो भाई, सेकंड टाइमर में 4 टीथ गाय अभी ज्ञापन है। ये देखो, ये सर सेकंड टाइमर में इसका 6 टीथ है। गाय की अडर की क्वालिटी आप देख सकते हो, बा कमाल है। कस्टमरों के साथ भी आपकी बात कराएंगे भी कैसा उनको काम लगा अपना। पहले आप गाय देख सकते हो, 5 गाय सेल होकर अपनी एमपी नीमच में जा रही है। गाय की अडर की क्वालिटी, गाय का बॉडी स्ट्रक्चर आप चेक कर सकते हो। बाकमाल भाइयों ने सिलेक्शन करी है गायों की। ये देखो बॉडी वेट देखो। सेकंड टाइमर में भी गाय ने बच्चा देना है भाई। कोई भी बाहर का किसान भाई गाय लेना चाहता है, वो अपने को कॉल कर सकते हो भाई। स्क्रीन के ऊपर नंबर चल रहा है 9876133149। अपना एड्रेस है बठिंडा पंजाब मानसा। कस्टमरों के साथ भी आपका रिव्यू चेक कराएंगे भी उनको अपना काम कैसा लगा। जे फर्स्ट टाइमर में और जे सेकंड टाइमर में भाई गाय ने बच्चा देना है। गाय की अडर की क्वालिटी, गाय का बॉडी स्ट्रक्चर आप चेक कर सकते हो। बाकमाल गाय भाइयों ने परचेजिंग करी है, बाकमाल। कस्टमरों के साथ भी आपकी बात कराएंगे। पहले आप गायें देख सकते हो, 5 गायें सेल होकर अपनी एमपी नीमच में जा रही है। कोई भी एमपी का भाई या कश्मीरी भाई का जिसका परमिशन कंप्लीट है, जो पंजाब में आकर गायें खरीदना चाहता है, वो अपने को कॉल कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर नंबर चल रहा है। आओ आपकी कस्टमरों के साथ बात कराते हुए उनको अपना काम कैसा लगा, वो कितने दिन अपने पास रुके। आओ आपकी कस्टमर के साथ बात कराते हैं भाई। नमस्कार। नमस्ते। कहाँ से हो भाई? एमपी से। सर पहले तो अपना नाम और एड्रेस पर कन्फर्म कर दो। सुरेश पाटीदार, बालागुड़ा गांव, जिला मंदसौर, तहसील मलारगढ़। ठीक है। कितना गाय लेके जा रहे हो आज? 5 गाय लेके जा रहा हूँ अभी। ठीक है। अपने साथ तुम्हारा कांटेक्ट कैसे हुआ भाई? कॉन्टेक्ट मेरा पहले मेरे पड़ोस का एक गाय ले गया था यहाँ से। कितनी गाय लेके गए थे वो? 7-8 गाय ले गया था। ठीक है। तो उसकी गाय अच्छी निकली तो उसने बोला मेरे पास शौकत भाई के पास जाना है। ठीक है। मैं शौकत भाई के पास गया हूँ तो उन्होंने बोला है कि गाय अच्छी दिलाऊंगा आपको। ठीक है। तो मैं वहाँ उसके बाद गया भी हूँ, पहली बार गाय लेके भी आया हूँ। तो मैंने गाय शुरू बार मीडियम रेंज की खरीदी थी। दूसरी बार गया हूँ मैंने करीबन 1 लाख 1.25 लाख तक की गाय खरीदी। अब भी मैं तीसरी बार आया हूँ, मैंने 2.5 लाख, 1.30, 1.40, 1.45 तक की गाय खरीदी है। तीसरी बार ही शौकत डेयरी फार्म को क्यों चूज किया? क्योंकि शौकत फार्म डेयरी का काम अच्छा है। ठीक है। और आदमी अच्छा है। ठीक है। शौकत भाई भी अच्छा है। ठीक है। और गावड़ों में देख के लिया मैंने इस बार। ठीक है। कितने दिन रुके इधर आप? मैं 2 दिन रुका हूँ। 2 दिन। ठीक बढ़िया है। माल मिल गया भाई? माल अच्छा मिला है, सेटिस्फाई हो? ब्रीड माल मिला है और अच्छा दिलाया माल। ठीक है। जे तो नहीं भी आपको मिसगाइड करके इधर बुलाया हो? मिसगाइड नहीं किया, खाना अच्छा खिलाया इन्होंने। कोई दिक्कत नहीं है हमारे को। नहीं, पता क्या है भाई, दूसरों के मन में ऐसे होता है भी कम रेट करके आपको बुला लिया। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अपने एमपी के भाइयों को क्या मैसेज देना चाहते हैं अपनी एमपी की भाषा में? को शौकत भाई के लिए दुआ देना चाहता हूँ। उनके शौकत भाई के यहाँ है तो उनसे अच्छी गाय ले और उनके वहीं आए। कुछ अपनी एमपी भाषा में बोल दो। गांव है एमपी भाषा में, जब शौकत भाई के वहीं आए डबाली, उन्होंने अच्छी गाय दी रही है और उनके वहीं आए। ठीक है। कितनी गाय लेके जा रहे हो आज? मैं अभी 5 गाय लेके जा रहा हूँ। कितने दूध से लेके कितने दूध तक की? दूध की कम से कम 30 लीटर से 35 लीटर तक की गाय की लेके जा रहा हूँ मैं। ठीक है। रेट बढ़िया मिल गया भाई? रेट अच्छा मिल गया। कोई जबरदस्ती करके तो नहीं कोई आपको माल जबरदस्ती दिलाया? गाय मेरे साथ नहीं दी है और मैंने जबरदस्ती भी गाय नहीं ली है। मैंने पसंद आई तो गाय ली है। ठीक है। जो आप रिजेक्ट करते थे वो रिजेक्ट होती थी? जो रिजेक्ट थी मैंने सुबह रिजेक्ट करना था तो कर दी गाय। पता क्या है कि भी किसी बंदे के मन में होता है यार, ये बंदा जबरदस्ती ना गाय दिला दे। नहीं दिलाई। कितने दिन रुके आप अपने घर पे? मैं 2 दिन रुका यहाँ। कोई ये तो नहीं भी आप किसी घर पे और बैठे हो? नहीं, कोई नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। जो आया हो पहले उनका काम। ठीक है। और एक बार मैसेज दो अपने अदर स्टेट के भाई को जो पंजाब में गाय लेने के लिए आ रहे हैं। जो भी भाई अदर स्टेट से है वो गाय लेना आना चाहता है, वो शौकत भाई के पास आए, अच्छी गाय दिलाएंगे, ये मेरी जवाबदारी है। एक बार फिर मैसेज दे दो आप फिर एक बार। एमपी से आया हूँ मैं, शौकत भाई के पास ही आए, उन्होंने अच्छी गाय दिलाई और शौकत भाई के पास ही आए, गांव डब्बाली मंडी। मैंने अच्छी गाय ली है और अच्छी गाय दिलाई है और उनके पास ही आए, ये मेरी जवाबदारी है। ठीक है। तुम बढ़िया सेटिस्फाई हो? मैं सेटिस्फाई हूँ। हाँ जी किसान भाइयों, आप देख सकते हो जे अपनी गायें सेल होकर एमपी नीमच में जा रही है पंजाब से।
कोई भी बाहर का बाई, यूपी का बाई, राजस्थान का या एमपी का या कश्मीरी बाई का जिसका परमिशन कंप्लीट है, जो पंजाब में आकर गायें खरीदना चाहता है, वो अपने को कॉल कर सकते हो। भाई स्क्रीन के ऊपर नंबर चल रहा है 9876133149। या कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए गाय के मामले में जो पंजाब में आ रहा है, वो भी अपने को कॉल कर सकते हो। और जिस किसी भी कश्मीरी बाई का जिसका परमिशन कंप्लीट है भाई, जो पंजाब में आकर गायें खरीदना चाहता है, वो अपने को कॉल कर सकते हो। जी आज अपनी 5 गायें सेल होकर एमपी नीमच में जा रही है। आपकी कस्टमरों के साथ भी बात करवा दी है, और किसी को इनका पर्सनल नंबर भी चाहिए, उनका पर्सनल नंबर भी दे सकता हूँ आपको मैं। आपको मेरा यही निवेदन है भी वीडियो को चलती हुई को शेयर कर देना और पेज को फॉलो कर लेना, जो कि नई नई अपडेट आपके पास पहले पहुंच सके। अपना काम अच्छा लगा तो सर कमेंट में बताओ भी शौकत भाई कैसा बंदा है, और पेज को फॉलो और चलती हुई वीडियो को शेयर कर देना। मेरा भाई आपसे यही निवेदन है। कोई भी बाहर का भाई पंजाब आना चाहता है वो आ सकता है। ओके, नमस्कार, सलाम।